और फिर इमाम जब मेराज के सफर पर जाते हैं अपने रब से करवाते हैं रबी मुझे मेराज करवाई मुझे अपना दीदार करवाया मुझे अपने करीब किया मुझे हर मेहनत से नवाजा कुरबान जंग अपने महबूब पर कुरबान जाऊ ऐसे आका पर जो हर मौके के ऊपर अपनी उम्मत को नहीं भूले जो मेराज के सफर के अंदर भी अपनी उम्र को नहीं बोले जो दुनिया से जाते हुए भी अपनी उम्र को नहीं बोले जो रोजे अपनी उम्र को नहीं लेकिन है जो हर मौके के ऊपर अपने नबी को भूल जाती है जिसको खुशी का मौका आए अपने नबी को बना देती है जो अभी के लोगों के ऊपर अपने नबी के तरीकों को बना देती है जो हर अपने बेटे की शादी करनी हो जिस रमी ने महराज के मौके पे हमें नहीं बोला जो दुनिया से जाते हुए हमें याद करके जा रहा है जो रोजे रब के सामने सजा हो सजाएगा, अपनी उम्मत के लिए रब से सिफारिश मांगेगा शबाद मांगेगा अगर तुम बड़ी कि हर मौके के ऊपर अपने रमी की सुतों के जनाजे निकालती हुई नजर आती है महबूब तुझे हमने मेरा अदा किया तेरी उम्मत के लिए ये तोहफा है तेरी उम्मत मेरे सामने अपनी जदीर न्याज चुकाएगी सजदा करेगी मेरे सामने वो साथ मेरे कदमों में सज़दा कर रही है मैं तेरी उम्मत को दिन में पांच दफा मेराज करवाऊंगा तेरी उम्मत से दिन में पांच दफा हम कराऊंगा तेरी उम्मत के लिए तुझे नमाज का तोहफा देने भेज रहा हूँ अपनी उम्मन को यह नमाज का तोहफा दे दे जब मेरे आका नमाज का तोहफा लेकर आए तो सहाबा इक्राम खुशी से झूठ उठे खुशियां मनाने लग गए हमें अपने रब से हम कला होने का मौका मिल गया मेरा नमाज मोमिन की मेराज है। नमाज मोमिन की मेराज है और मेरा के सफर में मेरे और आपके आग आका मेरे और आपके लिए ये तोहफा लेकर आए थे आज मेरे और आप थोड़ी देर के लिए अपने गरिमान के इस बटन को खोल के देखे कि क्या हमने अपने आका के इस तोहफे को कितना संभाला और कितना छोड़ा है क्या ये तोहफा जुमे की नमाज के लिए आया था क्या ईद की नमाज के लिए यह तोहफा देकर आए थे क्या मुसलमान सिर्फ ईद की नमाज एक जिसे तू गिरा समझता है ये तुझे हजार सजदों से नजात दिलाता है एक सजदा एक के सामने वाले बन जाए वो सारी दुनिया से हमें सारी दुनिया से बेरहबती अदा कर देगा और सारी दुनिया की हर चीज को हमारे सामने झुका देगा अगर ये जबी उस रब के सामने नहीं झुकेगी तो ये हर एक के सामने जलील होती हुई नजर आएगी ये कभी किसके सामने झुकेगी कभी किसके सामने झुकेगी कभी कहा सामने नहीं झुकेगी तो ये जलील होती रहेगी सलाह तुम्हारे राजनी ईमान वालों की मेहराज नमाज है अल्लाह अपने बंदे को अल्लाह अपने महबूब की उम्म के हर फर्द को सूरज होने से पहले अपना दीदार करवाता है दिन चढ़ते हुए अपना दीदार करवाता है दिन ढलते हुए अपना दीदार कराता है रात पड़ते हुए अपना दीदार कराता है रात पर जाने में अपना दीदार कराता है कितना कितना अपने महबूब की उम्मत के ऊपर शफकत करने वाला है कितना पसंद करता है अपने महबूब की उम्मत को कि हर हर फर्द को दिन में पांच दफा दीदार करवाना चाहता है लेकिन कितने जालिम है हम कि वो दीदार करवाने के लिए तैयार है वो हम खराब होने के लिए तैयार है वो अपने घर में बुलाने के लिए तैयार है लेकिन हम हम कितने हैं हैं कहते तो वक्त ही नहीं मिलता हमारे पास तो मोहनत ही नहीं है हमें दुनियादारी से मिले तो दे उसको याद कर मेरे भाई दूसरे बुजुर्गो नमाज को हल्का ना समझे नमाज को हल्का ना समझे नमाज को रूटीन की प्रैक्टिस ना समझे नमाज अहब का बड़ा वो तो है जो रब ने अपने महबूब को अपने पास बुलाकर के लिए अदा किया